बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना। आज प्रलय रचिब बात्या मोका विभिन्न मॉडल आकलन स्थलभाग छुईला बेलू नहीं महाबात्यार रूप। एसबू जिला को सतर्क सूचना जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजे रखतांतु। तबे प्रलय रचिब बात्या मोका सुपर साइक्लोन बा महाबात्यार रूप नै स्थलभाग अतिक्रम करिवो। विभिन्न पाणीपाग संस्था एने आकलन कर बेले आज महातांडव रचिब बात्या मोका। पाणीपाग संस्था स्काईमेट्र आकलन अनुसार बात्या मोका स्थलभाग छुईला बेलू सुपर साइक्लोन रूप नहीं सारी एही समय घंटापति पवन बेग 220 रु 250 किलोमीटर रही पारे। सेहीपरि अमेरिका नौसेना जॉइंट टाइफून वार्निंग सेंटर आकलन करिछि बात्या मोका सुपर साइक्लोन रो रूप नहीं सारी। तेबे शनिवार राति रे यह अति भीषण बात्यार रूप नहीं बेले रविवार राति रे महाबात्यार रूप नहीं सारी। महासमुद्र भली वर्षा और भयंकर पवन धरी यह आगक बढ़ुछे। लैंडफॉल बेलू 250 रु 270 किलोमीटर बेगरे पवन माड़ हो पारे बोली जेटीडब्ल्यूसी सतर्क करिछे। सेपटे भारतीय पाणीपाग विभाग आकलन अनुसार बंगोपसागर सृष्ट होइथवा बात्या मोका आज राति सुधा दक्षिण पूर्व बांग्लादेश एवं उत्तर म्यांमार उपकूल रे लैंडफॉल करि पारे। एही समय पवन बेग 180 रु 200 किलोमीटर घंटापति रहिबो। स्थलभाग को छुईला समय पवन सर्वोच्च बेग घंटापति 220 रु 250 छुई पारे बोली आकलन करिछि पाणीपाग विभाग। सेपटे म्यांमार उपकूल अंचल रे मोका प्रभाव में पवन और वर्षा आरंभ हो गलानी। अत्यंत भीषण सामुद्रिक झड़र मुकाबला करिया पई बांग्लादेश और म्यांमार सरकार पक्षरु प्रस्तुति बैठक आरंभ हो सारी। एवं केंद्रीय बंगोपसागर उत्तर पूर्व दिगरे घंटापति 70 किलोमीटर बेगरे मोका गति करुवा बेले यह महातांडव रचुछि। पोर्ट ब्लेयर ठारू उत्तर उत्तर पश्चिम दिगरे 790 किलोमीटर दूर रे रहिछि मोका। सेहीपरि बांग्लादेश कॉक्स बजार ठारू 300 किलोमीटर और म्यांमार सिटुए ठारू 210 किलोमीटर दूर रे रहिछि बात्या। आसपटे आसंता काली ठारू राज्य में नुआ वर्षा। प्रचंड ग्रीष्म प्रभाव में छटपट हेबे राज्यवासी एने सतर्क करिछि पाणीपाग विभाग।